तो हे दोस्तों, कैसे आप लोग। आपका स्वागत है हिंदी में सीखो यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों वीडियो बहुत दिन बाद आ रहा है, इसके लिए सॉरी, क्योंकि यार यहाँ पे लाइट का व्यवस्था नहीं था, तो मैं लाइट का व्यवस्था किया थोड़ा। तो आप देख सकते हैं अब कुछ लाइट ठीक ठाक है, ठीक है। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक सीपीयू की, ठीक है। काफी कमाल का सीपीयू। अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं कम बजट में लगभग 60 से 70 हजार से 80 हजार के बीच में एक कमाल का सीपीयू लेना चाहते हैं, एडिटिंग के लिए सीपीयू लेना चाहते हैं, तो बहुत ही कमाल का यार। आप देख सकते हैं कि मैं असेंबल करवाया, बहुत ही कमाल का। लगभग मैं इसको 15 से 20 दिन हो गया यूज करते हुए, ठीक है। और आज मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, क्योंकि मैं पहले चेक कर रहा था कि यार कैसा चलता है, उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। लेकिन एक नंबर दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो इसके अंदर मैं पार्ट्स लगवाया हूं ना, काफी कमाल के, काफी मतलब सर्च करने के बाद, यूट्यूब से गूगल से सर्च करने के बाद फिर जाके मैं असेंबल करवाया यह पीसी। लेकिन बहुत ही कमाल का, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि भाई यह पीसी में जो मेरा सीपीयू है, मैं इसमें क्या क्या लगवाया हूं, क्या मतलब जो इसका सारा डिटेल मैं आपको बता देता हूं, किस प्राइस में आपको मिलेगा। उसके बाद में छोटी सी वीडियो लास्ट में अनबॉक्सिंग की कर देंगे, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूं। लेकिन अगर आपको एक गेमिंग पीसी लेना है, ठीक है, पीसी मतलब एक गेमिंग सीपीयू लेना, अच्छा वाला, बेस्ट वाला, जबरदस्त वाला, तो आपको 60 से 80 हजार के बीच में, मतलब आप 10 से 20 हजार का डिफरेंस अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आप मतलब रैम कम कर देंगे थोड़ा सा, और जो इसका कैबिनेट कम कर देंगे, मतलब बहुत कुछ है ऐसा। अगर आप उसको कम कर देंगे ना, तो आपको 10 से, जो आपके बजट में 10 से 20 हजार का मतलब माइनस हो जाएगा, ठीक है। मतलब जो आपका सीपीयू है 60 से 70 हजार के बीच में बहुत ही कमाल का बन जाएगा, बहुत ही कमाल का, ठीक है। तो चलिए, मेरे पास आप देख सकते हैं कि मेरे पास है, मैं इसको मुंबई से मंगवाया, ठीक है। क्योंकि हाँ, मैं आपको बता देता हूँ, मैं इसको मुंबई से मंगवाया और मैं अपने आजमगढ़, अभी मैं अपने गांव में आया हुआ हूँ, जैसा कि आपको पता है। तो मैं आजमगढ़ में गया था पता करने के लिए, ठीक है। तो वहां पे जो इसका सारा डिटेल है, मैं निकाला, तो वो बंदा बोला कि भाई जो मुझे मुंबई में 70 हजार का सीपीयू मिल रहा है, ठीक है, टोटल प्लस करने पे जो 70 हजार का आ रहा था, यहाँ पे भाई साहब 90 हजार बता रहे थे, 20 हजार एक्स्ट्रा। तो मैं सोचा क्यों यार मैं अपना 20 हजार क्यों मतलब एक्स्ट्रा दूं, तो मैं मुंबई से ही पार्सल मंगवा दिया, ठीक है। तो एक मेरे भाई साहब आ रहे थे, उन्होंने पार्सल लेके आया। तो लगभग 15-20 दिन हो गया मैं इसको यूज कर रहा हूँ, मुंबई से लेके आया, ठीक है, यहाँ से नहीं लिया। लेकिन आप अपने मार्केट में पता कर लीजिए, अगर आपको शायद हो सकता है इस प्राइस से भी कम मिल जाए, ठीक है। और हो सकता है कि 1000-2000 इससे एक्स्ट्रा भी मिले, तो आपको पता कर लेना, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि किस प्राइस में मुझे मिला है। तो दोस्तों, जो मैं अपने सीपीयू में प्रोसेसर लगाया हूँ, जो मेरा प्रोसेसर है 2600X है, ठीक है। ये मुझे पड़ा है 19,400 रुपए में। अगर आप इसको ऑनलाइन सर्च करेंगे तो शायद आपको कम में मिल जाए, अगर आप इसको अपने मार्केट में देखेंगे तो शायद आपको और भी कम मिल जाए, ठीक है। लेकिन ये मुझे मिला है 19,400 में। और अगर आप थोड़ा सा और बजट कम करेंगे अपना, ठीक है, अगर आप 2600 लगवाएंगे 2600, अगर आप प्रोसेसर 2600 लगवाएंगे तो शायद आपको 16 से 17 हजार में पड़ जाए, ठीक है। तो यहीं पे आपका लगभग 4 से 5 हजार बच जाएगा। तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा बस, मतलब थोड़ा सा डिफरेंस है। लेकिन मैं 2600X लगवाया, ठीक है। मुझे सोचा यार लगवा लेता हूँ, ठीक है, 2-4 हजार का क्यों मुंह देखेंगे यार, थोड़ा सा लगवा लेते हैं, थोड़ा सा जो परफॉर्मेंस जो बढ़िया मिलेगा। और अगर मैं मदरबोर्ड की बात करूं तो मैं MSI का B450M लगवाया हूं, ठीक है। और ये मुझे मिला है 6,200 रुपए में, ठीक है। अगर आप इसकी ऑनलाइन प्राइस देखेंगे तो लगभग आपको मिलेगा 8,000 समथिंग में मिलेगा। शायद आपके मार्केट में जो इसका प्राइस है मेरे इतना मिले या मेरे से कम मिले, ठीक है। तो आपको एक बार देख लेना है। और दोस्तों, तीसरा नंबर जो मैं इसमें ग्राफिक्स कार्ड यूज किया हूं RX 580, ठीक है। नाम बहुत उल्टा पलटा है, तो मैं आपको शॉर्टकट में बता देता हूं, RX 580। अगर आप इसकी ऑनलाइन प्राइस देखेंगे तो आपको 24,000 से 25,000 के बीच में मिलेगा। लेकिन यह मुझे मिला 22,850 रुपए में, ठीक है। तो मुझे काफी अच्छे प्राइस में, काफी कम प्राइस में मुंबई में मिला। और हम आपको बता दूं, यह सारा चीज मैं ग्रांड रोड से मैं असेंबल करवाया था, ठीक है। वहां पे मेरा एक दुकान है, पर्सनली दुकान है, तो वहां से मैं जो भी कंप्यूटर का काम होता है सब मैं वहीं पे करवाता हूँ, ठीक है। तो मुझे काफी कम प्राइस में यह चीज भी मिला। अब मैं आपको रैम के बारे में बता देता हूँ। जो मेरा रैम है, मैं इसमें रैम लगवाया हूँ 8 जीबी का 2, 16 जीबी, ठीक है, 8 जीबी का 2 लगवाया हूँ। अगर आप चाहते हैं तो आप एक ही 8 जीबी का लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप स्ट्रीम करना चाहते हैं, अगर आप मतलब थोड़ा सा कुछ अच्छा क्वालिटी चाहते हैं, तो आप 16 जीबी लगवा सकते हैं। लेकिन अगर आपको एडिटिंग वेटिंग करना है तो आप यार 8 जीबी काफी है, ठीक है। तो इसमें भी आपका कम से कम 4 से 5 हजार बच जाएगा।
जो मुझे रैम मिला है दोनों, सॉरी 3000 समथिंग में आपका बच जाएगा। ठीक है, तो इसमें मैं 8 जीबी का 2 रैम लगवाया हूं, जो मुझे पड़ा है 6400 रुपए में। ठीक है, अगर आप ऑनलाइन प्राइस देखेंगे तो आपको लगभग 6400 से ज्यादा पड़ जाएगा, लेकिन मुझे अच्छा ठीक ठाक प्राइस में मिला है, 6400 में मिला है। ठीक है, अब दोस्तों अगर मैं HDD की बात करूं, मतलब जो इंटरनल मेमोरी होता है, जिसको हम इंटरनल मेमोरी सीधी सीधी वाला बोलते हैं, तो मैं इसमें 2 TB लगवाया हूं। ठीक है, आप 1 TB भी करवा सकते हैं अगर आप 1 TB करवाएंगे। और हाँ, मैं आपको बता दूं 1 TB ब्लू में है। ठीक है, मेरा ब्लू में है। अगर आप ब्लू लेंगे तो मैं सुना हूं काफी अच्छा होता है, तो मैं ब्लू लगवाया हूं। आप दूसरा भी लगवा सकते हैं। आपको लगभग पड़ेगा 3200 रुपए में 1 TB। और जो मुझे 2 TB पड़ा है, मैं आपको बता देता हूं, मुझे 2 TB पड़ा है 4750 रुपए में। तो काफी अच्छे प्राइस में मुझे मिला यार, 3200 4750 काफी अच्छे प्राइस में मिला। और दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप SSD लगवाएंगे 250 GB का सैमसंग का, जो मॉडल नंबर है 860 EVO, आपको पड़ेगा लगभग 2200 रुपए में। ठीक है, लेकिन मैं 250 GB नहीं लगवाया, बल्कि मैं 480 GB लगाया, वो भी सैनडिस्क का, क्योंकि उसके पास सैमसंग का था नहीं। और मुझे पड़ा लगभग सैनडिस्क का पड़ा 4700, सॉरी 6000 रुपए में। ठीक है, 6000 रुपए मुझे 480 GB का SSD मिला, तो काफी अच्छे प्राइस में मुझे यह भी मिल गया। लेकिन अगर आप सैमसंग का लेंगे तो आपको काफी कम प्राइस में, लेकिन अगर आप ऑनलाइन सर्च करेंगे ना तो आपको 4900, मतलब लगभग 5000 में आपको 250 GB SSD मिलेगा। तो ऑनलाइन ज्यादा है, उसने बताया था कि आपको 2200 में मिल जाएगा, लेकिन उसके पास अवेलेबल नहीं था, इसके वजह से मैं मंगवा लिया। अब दोस्तों अगर मैं इसके कैबिनेट की बात करूं, ये जो कैबिनेट है आप देख सकते हैं काफी कमाल का है। जो 3 फैन इधर है, 3 फैन उधर भी रहेगा, लेकिन मैं ज्यादा इसमें मतलब वो नहीं किया यार, मतलब ज्यादा फुल पटाखा नहीं लगवाया। आगे की साइड में 3 फैन है, आपको यह मिलेगा एंटेक का, ये जो इसका नाम है DF500 एंटेक। ठीक है, ये जो कैबिनेट इसका नाम है, आपको यह मिलेगा 4400 रुपए में। ठीक है, अब दोस्तों अगर मैं पावर सप्लाई की बात करूं, ठीक है, अगर मैं इसके पावर सप्लाई की बात करूं तो मैं एंटेक का VP600 लिया, जो मुझे पड़ा लगभग 3500 रुपए में। ठीक है, VP600 मुझे 3500 में पड़ा, लेकिन अगर आप इसको सर्च करेंगे ऑनलाइन तो आपको और सस्ता मिल जाएगा। मुझे बहुत महंगा दिया यार, लगभग आपको ऑनलाइन 1500 से 2000 के बीच में मिल जाएगा, लेकिन मुझे बहुत महंगा दिया, पता नहीं क्यों, शायद उसके पास था नहीं, या मतलब मुझे ठग लिया यार पता नहीं, लेकिन मुझे महंगा मिला। और हाँ दोस्तों, अगर आप इस कैबिनेट के अलावा दूसरा कैबिनेट लेना चाहते हैं तो आपको बहुत सारा सस्ता सस्ता कैबिनेट मिल जाएगा, लेकिन यार मतलब थोड़ा सा मतलब पैसा मतलब थोड़ा सा पैसा और खर्च करके थोड़ा सा अच्छा कैबिनेट ले लो, क्योंकि यही तो होता है यार, कुछ दिखता है कि हाँ कुछ दिख रहा है। ठीक है, बाकी तो सारा अंदर रहता है, लेकिन यही लगता है कि हाँ बाहर से कुछ है, CPU कुछ दिखता है। ठीक है, तो अगर आपका कैबिनेट अच्छा रहेगा तो मतलब कुछ अच्छा लगता है, लेकिन अगर आप इसमें भी कुछ बजट मतलब अपना कम करना चाहते हैं तो लगभग 1000 से 2000 आपका बच जाएगा। तो मुझे लगभग टोटल 80,000 रुपए में पड़ा है। ठीक है, टोटल जो मेरा CPU है 80,000 रुपए में पड़ा है। अगर आप थोड़ा थोड़ा मतलब हर चीज में थोड़ा थोड़ा कम करेंगे, देखेंगे, तो आपको लगभग 60 से 70,000 के बीच में सारा चीज कंप्लीट हो जाएगा आपका, मतलब मस्त गेमिंग और एडिटिंग CPU बन जाएगा। दोस्तों जो मॉनिटर आप देख रहे हैं 32 इंच का है, तो इसकी हम अनबॉक्सिंग कल करेंगे, मतलब जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें करेंगे। काफी कमाल का मॉनिटर है, काफी सस्ता मुझे मिला, 32 इंच का है, काफी बड़ा है यार, मतलब ऐसे देखने में काफी छोटा दिख रहा है ना, काफी बड़ा है, बहुत बड़ा है। तो इसका अनबॉक्सिंग हम कल करेंगे। आप देख सकते हैं काफी गर्मी हो रही है, क्योंकि एसी पंखा का कुछ नहीं मेरे पास है, गाँव में सब कुछ भी लगवाना है यार। तो चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग देख लेते हैं, CPU की क्या क्या मिलता है, शॉर्टकट में जल्दी देख लेते हैं यार। ठीक है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये हमारा एंटेक का DF500 CPU। तो जो इसका सारा डिटेल है, कौन सा रैम है, कौन सा SSD है, कौन सी ग्राफिक्स है, सारा डिटेल मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप जाके वहां से जो इसका डिटेल है, जो इसकी प्राइस है, चेक कर सकते हैं। अगर आपको बाई करना है तो आप बाई कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसा कि मैं आपको पहले बता दिया क्या क्या प्राइस में आपको लगभग पड़ेगा, तो जाके आप वहां से चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो अब मैं इसके सील को ब्रेक करता हूं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि बंदे ने बहुत ही यार मेहनत किया है, मतलब सुरक्षित सेफ सुरक्षित मेरे इधर पहुंच जाए। आप देख सकते हैं बंदा बहुत मेहनत किया है यार। ठीक है, तो अब मैं इसको निकालता हूं।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं, वाओ। मैं इसको थोड़ा प्लास्टिक सब हटा देता हूं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ये रहा हमारा इंटेल का सीपीयू। ओके यार, इस साइड से काफी कमाल दिख रहा है, ठीक है। जब हम इसको लगाएंगे ना तो काफी कमाल का दिखेगा, काफी अमेजिंग यार। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि इसमें आपको क्या क्या देखने को मिल जाएगा। ये चीज बहुत ही कमाल का दिया है, मेरे पहले वाले सीपीयू में था, इसमें भी है, बहुत ही कमाल का है यार। तो दोस्तों आपको यहाँ पे मिल जाएगा हेडफोन, मतलब ऑडियो जैक, और जो गाना सुनने वाला है ऑडियो, मतलब अलग अलग आपको मिलेगा। और आपको यहाँ पे पावर ऑन ऑफ, और आपको 2 यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा, ठीक है। यूएसबी पोर्ट अगर आप अपने फ़ोन से कनेक्ट करना चाहते हैं, डाटा लेना चाहते हैं, तो आप यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों अगर आप इसको खोलना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसको खोल भी सकते हैं, ठीक है। अगर आप इस पार्ट्स को निकालना चाहते हैं तो आप यहाँ से खोल सकते हैं। और सामने की साइड में हमको लाइटिंग मिल जाएगा। जब हम इसको चालू करेंगे ना तो यहाँ पे लाइट जलेगा, ठीक है। 3 फैन है, 3 फैन है यहाँ पे, तो यहाँ पे लाइट जलेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 1 2 3 फैन है, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपको पीछे की साइड में बहुत कुछ देखने को मिल जाएगा। बहुत सारे पोर्ट्स दिए हुए हैं, 2 यूएसबी पोर्ट्स और एक माउस का जो पुराने जमाने वाला था। अभी तो सारे में यूएसबी आने लगा, जो पुराना वाला था गोल वाला, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और आपको यहाँ पे डीवीआई केबल मिल जाएगा, एचडीएमआई पोर्ट मिल जाएगा, यहाँ पर भी 2 यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा, ठीक है। यूएसबी बहुत कुछ दिया हुआ है। और शायद से ये जो है गाने वाला है, क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं यार, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है। और आपको यहाँ पर भी एचडीएमआई केबल मिल जाएगा, मतलब बहुत कुछ दिया हुआ है यार। अगर यूएसबी की बात करें तो 2 4 6 8, मतलब इतना सारा पूछो मत, बहुत सारा यार, ठीक है। और यहाँ पर नीचे की साइड में पावर ऑन ऑफ, ठीक, बस यही सब है यार। तो चलिए हम इसको चालू करते हैं और देखते हैं भाई अगर ये चालू होगा तो कैसा दिखेगा, ठीक है। जो इसकी लाइटिंग वाइटिंग है कैसी दिखेगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको सारी चीज का डिटेल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वहां से मतलब जो सब कुछ है आप देख सकते हैं। अगर आपको बाई करना है तो आप बाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज यार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। बहुत लोग कमेंट कर रहे थे कि यार इसके ऊपर कोई वीडियो बनाओ, मतलब मेरे दूसरे चैनल पे कर रहे थे कि इसके ऊपर कोई वीडियो बनाओ, अच्छा गेमिंग मतलब पीसी के ऊपर। तो भाई देखो मैं बना दिया। अगर आपका कम बजट है तो आप एक अच्छा गेमिंग पीसी ले सकते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज यार वीडियो को लाइक कर देना, मतलब ज्यादा से ज्यादा लाइक होना चाहिए यार। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपने हमारी वीडियो को यहाँ तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।